स्वागत है अपने फास्टर के में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं नंबर सिस्टम में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आइए देखते हैं फ्रेंड। पहला क्वेश्चन, 5 लगातार सम संख्याओं का योग 330 हो तो सबसे बड़ी सम संख्या ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स कह रहा है 5 लगातार सम संख्याओं का योग 330 हो तो सबसे बड़ी सम संख्या। फ्रेंड्स आपको हम बहुत शानदार तरीका बताएंगे, बहुत ही जल्द आपको आंसर मिल जाएगा। फ्रेंड्स आपको करना क्या है, सबसे पहले जो भी अंक का योग दिया हो उसमें से जो संख्या, जितनी संख्याओं का योग दिया हो डिवीजन कर लेना है। फ्रेंड तो हम इसका जब डिवीजन करेंगे तो हमें कुछ 66 मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा फ्रेंड्स? 66। कह रहा है सबसे बड़ी सम संख्या, सबसे बड़ी सम संख्या पूछ रहा है। फ्रेंड्स आपको करना क्या है, 5 संख्याओं का पूछा है तो 5 - 1 करके इसमें जोड़ देंगे। फ्रेंड्स आपको आंसर मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा फ्रेंड्स? आपको 5 - 4 कर देंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। फ्रेंड्स सबसे बड़ी संख्या आपको आंसर दे देगा। अगर फ्रेंड इसी क्वेश्चन में आपसे सबसे छोटी संख्या पूछा होता तो हम जहाँ पर जोड़ रहे हैं उसी को घटा देते हैं, जो हमारा भागफल आएगा फ्रेंड्स उसी में हम घटा देते हैं। 66 - 4 कर देते तो फ्रेंड हमें सबसे छोटी संख्या मिल जाती 62। फ्रेंड्स सबसे छोटी संख्या मिल जाती फ्रेंड्स 62। आइए फ्रेंड देखते हैं अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है 6 लगातार विषम संख्याओं का योग 396 है। 6 लगातार विषम संख्याओं का योग 396 है तो सबसे छोटी विषम संख्या। फ्रेंड्स आपको कुछ नहीं करना है, जो नियम पहले क्वेश्चन में बताया फिर से वही अप्लाई करना है। आपको सिंपली 396 को 6 से डिवीजन करना है। 6 छंग 36, 6 छंग 36, 3 बचेगा फ्रेंड्स, 6 छंग 36 हो जाएगा। कितना आ गया भागफल हमारा? 36 आ गया। सबसे छोटी पूछा है तो फ्रेंड्स आपको इसमें से घटाना है। कितना घटाना है फ्रेंड्स? 6 में से 1 करके आपको घटा देना है तो फ्रेंड्स सबसे छोटी विषम संख्या आ जाएगी 61। आपका आंसर हो जाएगा। अगर फ्रेंड इसी क्वेश्चन में सबसे बड़ी विषम संख्या पूछा होता है, सबसे बड़ी विषम संख्या, तो फ्रेंड्स आपको कहना जो भागफल आएगा उसी में जो जितनी संख्याओं का योगफल दिया रहता है उसको उसी में ऐड कर देते हैं, अर्थात फ्रेंड जोड़ देते हैं तो आपको सबसे बड़ी संख्या मिल जाता है फ्रेंड्स 71। आइए फ्रेंड देखते हैं तीसरा क्वेश्चन। फ्रेंड तीसरा क्वेश्चन है 1 से 100 तक की प्राकृतिक संख्याओं को गुणा किया जाए। कह रहा है फ्रेंड 1 से 100 तक की प्राकृतिक संख्याओं को गुणा किया जाए तो परिणाम के अंत में कितने जीरो। कह रहा है फ्रेंड्स आपको कह रहा है इस सवाल में 1 से 100 तक की संख्याओं का आप गुणा कर दो, अंत में कितने जीरो होंगे वो आंसर बताना है। फ्रेंड जब इस टाइप का क्वेश्चन है आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, अंतिम वैल्यू फ्रेंड इसमें क्या लेना है 100, अंतिम वैल्यू ले लेना है और उसमें कितने से 5 से भाग दे देना है तो फ्रेंड यहाँ आ जाएगा 20। फ्रेंड इसमें फिर से 5 से भाग दे देना है। फ्रेंड तब तक भाग देना है जब ये भागफल 5 से कम ना आ जाए। फ्रेंड्स इस बार 4 आ जाएगा तो फ्रेंड्स हमको जितने भागफल मिलते हैं उसको क्या करना है, ऐड कर देना है। पहला भागफल हमको मिला था 20, बाद में मिला 4 तो फ्रेंड हम सिंपली 20 और 4 को जोड़ देंगे 24 हमारा आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? 24 आंसर हो जाएगा। अर्थात 1 से 100 तक की प्राकृतिक संख्याओं को अगर हम गुणा कर दे तो उसके अंत में 24 जीरो होंगे। कितने फ्रेंड? 24 जीरो होंगे। आइए देखते हैं फ्रेंड कैसे आया, फिर से एक बार देख लेते हैं। अंतिम वैल्यू लेते हैं फ्रेंड, क्या लेते हैं? अंतिम वैल्यू में कितने से डिवीजन करते हैं? 5 से भाग देते हैं फ्रेंड्स। जो भागफल आए अगर वो 5 से कम है तो वहीं छोड़ देते हैं फ्रेंड, अगर वो 5 से कम नहीं तो फिर से हम भाग देते हैं और जितने भागफल हमको मिलते हैं सबको फ्रेंड्स हम क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। सिंपली हमको आंसर मिल जाता है। आइए फ्रेंड देखते हैं अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स इसमें कह रहा है 1 से 250 1 से लेकर फ्रेंड्स 250 को गुणा किया जाए तो परिणाम के अंदर में कितने जीरो होंगे। फ्रेंड्स आपको क्या नहीं करना, फिर से वही रूल अपनाना है। क्या करना है फ्रेंड्स, हमने आपको बताया था 250 अंतिम वैल्यू में 5 से डिवीजन देना होता है। कितना आ जाएगा फ्रेंड? 5। जो भागफल मिला अगर वो 5 से हम छोड़ देते हैं फ्रेंड, लेकिन 5 से कम नहीं है तो इसमें फिर से हम भाग दे देंगे। फिर कितना आ जाएगा? 10 में फिर से हम 5 से भाग दे देंगे, 2 आ जाएगा। हमको जो भागफल मिलता है फ्रेंड उसको ऐड कर लेते हैं। भागफल पहला भागफल हमको 50 मिला था, दूसरा 10 मिला था और फ्रेंड्स तीसरा जो मिला था 2 मिला था। हमको करना क्या है फ्रेंड, अब सभी भागफल को सिंपली ऐड कर लेना है और हमारा आंसर आ जाएगा 62। कितना फ्रेंड? 62 इसका आंसर हो जाएगा। 1 से 250 तक अगर गुणा करें तो फ्रेंड्स परिणाम के अंत में कितने जीरो होंगे? 62 जीरो होंगे फ्रेंड्स। आइए फ्रेंड अगला क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स कह रहा है 51 से 100 तक गुणा किए तो परिणाम के अंत में कितने जीरो होंगे। फ्रेंड इस बार कह रहा है 51 से 100 तक की संख्याओं का गुणा करो और बताओ अंत में कितने जीरो आएंगे। तो फ्रेंड हम कहते हैं कि अंतिम वैल्यू लेते हैं। अंतिम वैल्यू में 5 से डिवीजन करते हैं, कितना आ जाएगा फ्रेंड? 20 में फिर से 5 से डिवीजन करना आ जाएगा फ्रेंड्स 4।
तो इसका आंसर आ जाएगा 24। आंसर नहीं है फ्रेंड्स, ध्यान देने वाली बात है, ये आंसर नहीं होगा क्योंकि फ्रेंड ये एक से शुरुआत नहीं है, सवाल एक से शुरुआत नहीं है। जब एक से शुरू होगा तब आंसर हो जाता, बट फ्रेंड्स ये इक्यावन से शुरू है तो हमको क्या करेंगे, फिर से एक से लेके फ्रेंड्स हम 50 तक का गुणा कर लेंगे और अंतिम वैल्यू इसमें कितना है फ्रेंड्स, 50। 50 में 5 से भाग देंगे फ्रेंड, कितना आ जाएगा 10। 10 में 5 से भाग देंगे 2 आ जाएगा फ्रेंड। तो इसका जो इसमें जो जीरो होंगे 10 + 2 अर्थात 12 होंगे और इसमें फ्रेंड कितना है 24। तो फ्रेंड इसको हम घटा देंगे, कितना 12 को 24 में घटा देंगे तो फ्रेंड हमारा आंसर आ जाएगा 24 में 12 घटा देंगे तो 12 फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा। ध्यान देने वाली बात है फ्रेंड्स, ये 51 से शुरू हुआ था, कितने से 51 से शुरू हुआ था, इसीलिए हम इसको 1 से 50 तक के जितने जीरो आ रहे थे उसको इसमें से माइनस कर रहे हैं। थैंक यू फ्रेंड्स देखने के लिए। वीडियो पसंद आया तो फ्रेंड लाइक और शेयर जरूर करिए।